हेलो दोस्तों, ये जो ई रिक्शा आप देख रहे हैं इसका कनेक्शन जो है पूरा आउट हो गया। मतलब चाबी देने से मीटर में लाइन नहीं आती और गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। आप देख सकते हैं मैंने इसका चाबी ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ मगर इसमें कोई लाइन मीटर में नहीं आ रहा है और गाड़ी जो है स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरुष ऑटोमोटिव और मैं कुंतल आपके लिए एक नए वीडियो लेके हम आ गए। तो ऐसा अगर आप लोगों के साथ होगा तो आपको क्या करना चाहिए और ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो देख सकते हैं इधर में जो इसका वायरिंग है वो हेडलाइट से बाहर आ चुका है। मतलब कि इधर में कहीं पे एक वायर जो है काट गया है। तो इसके लिए जो है हमें सबसे पहले क्या चेक करना होगा वो है कंट्रोलर से निकला हुआ 48 वोल्ट जो इनपुट होता है उसको पहले हमें चेक करना है कि इधर में जो है 48 वोल्ट आ रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं मैंने जो वायर को पकड़ा है यही वायर जो है चाबी स्विच से डायरेक्ट कंट्रोलर को पावर देती है 48 वोल्ट पॉजिटिव। तो इस चाबी से ये जो वायर है डायरेक्ट चाबी से आती है। तो इसके लिए हमें एक मीटर ले लेना होगा, मल्टीमीटर, और उसका जो ब्लैक वाला नेगेटिव है कहीं भी आप लगा सकते हैं। कोई भी नेगेटिव के साथ आप पहले उसे लगा दीजिए। उसके बाद जो है मीटर का पॉजिटिव 200 में सेट करके आप देख सकते हैं 200 में मैंने सेट कर लिया। तो उसे 200 में सेट करने के बाद हमारा जो ऑरेंज कलर का होगा, अगर यू पिन सामने कंट्रोलर है तो यू पिन का उसका 48 वोल्ट पॉजिटिव जो है वो ऑरेंज कलर का है। तो इसके मतलब जो है चाबी तक लाइन शायद आ रहा है मगर यहाँ तक लाइन नहीं आ रहा है। और ये भी हो सकता है कि इधर का वायर ठीक है मगर ये जो जॉइन बॉक्स से रेड मतलब 48 वोल्ट का जो पॉजिटिव जाते हैं चाबी पर, मतलब चाबी स्विच पे, वो वायर भी इसका ख़राब हो सकता है। तो पहले जो है इसको हम शॉर्ट करके देख लेंगे कि शॉर्ट करने के बाद जो है इस मीटर में लाइन आ रहा है कि नहीं। अगर मीटर में लाइन आ रहा है तो इसका मतलब है कि इसका आउटपुट जो वायर है वो ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें सटाने से थोड़ा सा फायरिंग होगा। उसके बाद जो है आप देख सकते हैं मीटर में लाइन आ गया है। इसका मतलब इसका आउटपुट जो वायर है मतलब ऑरेंज वाला वो ठीक है। और इसका जो मतलब यूलो बॉक्स से जो चाबी में जा रहा है 48 वोल्ट का वो कहीं से कट गया है। तो उसे हम ढूंढेंगे। अगर वो वायर बीच में से कट गया हो तो हम डायरेक्ट एक अलग वायर लेके उसके साथ जोड़ देंगे। अगर वो हेडलाइट के सामने कट गया हो तो उसे हम वहीं पे जोड़ देंगे। तो इसके लिए जो करना है 48 कलर का जो 48 वोल्ट का जो रेड कलर का वायर है उससे हम पहले ढूंढने की कोशिश करेंगे। अगर नहीं होगा तो उसके बाद अलग वायर हम डालेंगे। तो इधर देख सकते हो जॉइन बॉक्स से निकला हुआ जो रेड वायर है यही डायरेक्ट जाता है चाबी में और चाबी ऑन करते ही वो वोल्टेज जो है ये ऑरेंज वाला में ट्रांसफ़र हो जाता है। मतलब कंट्रोलर को आपका वोल्टेज मिल जाता है। तो वो वायर हमको अगर ढूंढने से भी नहीं मिल रहा है, मतलब पूरा वायर ख़राब नहीं है, चाबी के नीचे से कट गया, तो उसको हम ढूंढेंगे कि वायर जो है कहाँ से कट गया है। तो मुझे यहाँ से दिखाई दे रहा है वो जो वायर जहाँ से कटे हैं। ये देख सकते हैं एक वायर मेरे हाथ में है और एक वायर ऑरेंज वाला में कनेक्शन दिया हुआ है। तो ये वायर जो है एकदम वायरिंग के सामने आप देख सकते हैं ये वाला जो छोटा वाला वायर है कट के पड़ा है। तो इसमें से
अलग हो गया, इसलिए जो है इसका वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो यहाँ से भी हम फाड़ के इसको निकल सकते हैं, अगर छोटा पड़ गया तो। अगर वहाँ से जॉइंट हो जाएगा तो हम वही से जॉइंट कर देंगे। तो चलिए पहले जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए जॉइंट करने के बाद जो है चाबी ऑन करते ही मेरा लाइन आ गया। यहाँ से मैं इसको थोड़ा छील के जॉइंट कर दिया, और जॉइन करने के बाद जो है एक गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गया। तो ये था आज का वीडियो आप लोगों के लिए। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो मेरा इस वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन में दिया हुआ है, अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो मुझे व्हाट्सएप करिएगा। और मेरे यूट्यूब चैनल में आप अगर नए हो तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकॉन को ज़रूर दबा देना।